हर हर महादेव। पुष्पेंद्र कुशवाहा। एक्चुअली में एक मंदिर आए हैं यहाँ पे। हर दिन सभी आसपास के मोहल्ले के पूरे बच्चों आते हैं इस मंदिर पे और धर्म का पूरा ज्ञान, हनुमान चालीसा, पूरे मंत्रों, त्रयंबकम देखिए, यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकम बंधनम मृत्युमर्जी, मतलब पूरा धर्म का ज्ञान दिया जाता है। एक मैडम आती हैं पास से, हनुमान चालीसा मतलब सब कुछ बताती हैं। तो ऐसा हर मंदिर में मेरा बनाने का मुख्य उद्देश्य ऐसा है कि हर मंदिर में आसपास जो मंदिर चलाते हैं ना, तो आसपास के पूरे बच्चे आ जाएंगे। शुरू तो कोई करे, मंदिर जो चलाता हो शुरू तो करे। तो पूरे बच्चों का धर्म का ज्ञान देना बहुत जरूरी। यदि धर्म रहेगा, धर्म का ज्ञान रहेगा तो अच्छे संस्कार आते हैं। अच्छे संस्कार आएंगे तभी हमारे बच्चे हमें माता पिता, मतलब बच्चों को ये धर्म ही सिखाता है कि माता पिता गुरु भगवान होते हैं। अच्छे संस्कार केवल धर्म से ही आते हैं। बस इस वीडियो में इतना ही। हर हर महादेव।